अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं व्यूअर्स आप? होप करती हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। मैंने सोचा मैं अपना ये छोटू सा शोनू सा जो है मिट्ठू दिखा दूँ आपको। ये मेरा शोनू है, ये बहुत ज़्यादा, और ये थोड़ा-सा पढ़ाकू भी है। और ये तो ये बहुत हमारा शोनू सा है, मीठा सा है, जो मस्तियाँ करता रहता है इधर से उधर। तो आपने देखा, मैंने ये नाइस शेयरिंग आपके साथ थोड़ी-सी की अपने जानू की, मिट्ठू की, शोनू की। अच्छा, वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। जाना चाहती हूँ। टाटा, बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।